जद पहली होसी ना फदरे रात होसी ना होरी कोई लद्दत दस अल्लाह गायब हो हां ये तो महीने डेढ़ या ना मानो 40,000। अच्छा 40,000 ने कितने 24-25 चूचे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सेहत तबीयत कैसी, उम्मीद करें ना सारे बहनत बेरा खैर खैरियत ना होसन। मेरी तरफ मेरे चैनल तो ना वेलकम। ठीक हो गया, बड़े दिनों बाद वीडियो आज बात दिल थी आप वीडियो बनी है क्यों काफ़ी दिन वीडियो ना बना सके, बहुत ही मसरूफियत है तो मतलब ही मसरूफ हाँ तो जिसकी वजह से मैं वीडियो ना बना सका। मैं चलो आज वीडियो बना दें, आज छुट्टियां दिन है तो आज ही वीडियो करें स्टार्ट। ठीक हो गया, जहाँ कुछ लगना तो जान पहचान की नहीं पहचानी तो ताकि केड़ी जगह में। ठीक है, फिलहाल तो है कच्ची बारी पुराना दौर पुराने ज़माने। ठीक है, नवे दौर पुराने ज़माने। ठीक है, तो आज ही प्यारा लोग सीन सारी चीज़ें खाने लगे हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल नए हो तो सां भी सब्सक्राइब कर करना ताकि मज़ीद खूबसूरत वीडियो तुम वेख सको सिर्फ और सिर्फ मेरे चैनल पर। जनाब जी कदे असि तुड बस आए तुसी नसी आने हो घर कदे रुको ना बस दो काम है जी। काम केड़े 2 मिनट रुको यार। हेलो भाई करा क्या हाल है? हाल तो बेस क्या कर रहे हो, कत होने हो आजकल बस वो ही मसरूफ है जिसकी वजह तो स्क्रीन तसी ना आ रहा है। ठीक हो गया, और सुनाओ नवी पुरानी मतलब और कोई नहीं है बाहर चेक कराने। ठीक है बाय बाय। हाँ जी वेख गिनो जी बड़ी चूचे चूचियाँ हर शा इंज कट्ठी की हुई ने ना जनाब जी खवा पिवारा बिल्कुल तो इन्हें लगना बिल्कुल एक्टिव हो पैन नसने कुदने वतने तो बड़े जनाब जी वाह जी वाह है गिनो ना बिल्कुल मुरे ट्रेन कर रहे हैं मुरे तो मुरे लग गया बेड़ा तो वेखो अड्डा कोर थी ना तो लिस कोर थी ना तो थोड़ा क्या ख्याल है केड़ा जित वैसी तो केड़ा हेर वैसी फिलहाल तो ना ट्रेनिंग पे होनी ट्रेनिंग मास्टर ना ट्रेनिंग दे रहे हैं भाई जनाब ये ठंडा ठंडा पानी पे नल के तो बूँ डाड़ी तेरे लग पई मैं मोबाइल पे ना भी मैं ना लाओ बूँ हीट ओवर हो गई। मैं जब वीडियो बनावा बदकिस्मती ना बनावन लगना मोबाइल भी जनाब जी बंद होने था ना नलका थोड़ी यार पानी पेवा नलका गेट थोड़ जाए पानी पेवा हो गई गेड़े सो वाह जी वाह तक नहीं हर पले ग्रीनरी जनाब जी बारिश लानी पे तो वेखो हर पले गाह ही गाह ठंडा यख पानी बिल्कुल जनाब जी VIP माहौल है। इतना पानी बर्फ वाले भी न लभे जितना पानी ठंडा नल के तो पीता। ठीक हो गया जनाब जी चूचे शूचे मूचे सारे तो तक इन्होंने कीमत भी पूछना जरूरी कहना दिल थी पवे तो बिल्कुल रबता कर गए ना। मैं चूचे हाजिर हैं असी भी हाजिर हैं। ठीक है, कीमत मालूम करें तो सुन गए नहीं अपने कन्ना ना ये जनाब तो कीमत की बनाई मतलब जोड़ी किस तरह इकट्ठे किस तरह वो सारी मालूमात तुसी दस दो ताकि आवाम पता लग वजे। पैसे जनाब मानो 40,000। अच्छा 40,000 ने कितने 24-25 चूचे 25 चूचे 40,000। उस तो बाद जोड़ी जोड़ी सिंगल जोड़ी वो तकरीबन 500-3,000 नहीं 500-3,000 सिंगल जोड़ी बकाया बड़े नस्ली चूचे ते वीडियो जनाब ये चेक कर के नो मजीद वीडियो में फैला दो बिल्कुल वीडियो में मजा मजा नहीं फैला दो मजा दो बिल्कुल ओ मजा दो। वैसे जनाब जी चूचे की कीमत सुन के मैं हैरान हो गया लेकिन मेहनत भी इतनी है शुरू तो ना सारा पालना वड्डा करना वो ही मुश्किल प्रोसेस है। ठीक है, तो बाकी कीमत मालूम कर गई थी 2,500 नहीं जोड़ी हो गई तो बाकी अगर दिल थी वे तो रब्ता करना चूचे हाजिर हैं। ठीक हो गया वाह जनाब जी के सीन है तो बाहर बंदा निकले ना सही ठंडी हवा एक बार बंदा फ्रेश होगा ना तो यकीन मानो इतनी मसरूफियात हैं टाइम ही नहीं लगना वीडियो बनाने ना। आज मैं आकर चलो निकले यार एक वीडियो पोस्ट करा वहाँ मकसी पता नहीं जाना केड़े पल्ले गायब होगा तो बस वीडियो तो तरनी बनाई मैं घरों निकला मैंने कोई मतलब इरादा नहीं है वीडियो बनाने ना सीधी जी गल पूछो तो बस निकले थे वो क्या एक बन गया भाई चलो जी बना देने तो मामूर बैठे जाए चलो आज चूचे नहीं बनाओ इन्हें थोड़ा इन्हें वायरल करो। मैं ठीक है इन्हें बना देना इन्हें भी वायरल कर देना अगो बेशक वायरल करो तुसी बजा दो वीडियो फैला दो खिंडा दो जे कुछ मर्जी करें अक्सो लाला कदे वैन पा तो लाला उरी वैन पैन बाबा जी उरी वतने खेता। ठीक है, तो मूँगफली नहीं करें पैन गोडी तो मैं सोचा हाल जरा खैलो बाय करें थोड़ा आगे परोला वजा फायदा कोई नहीं क्योंकि माँ टाइम नहीं मिला तो काफ़ी दिन तो भी ना मिले। मैं चलो ना भी मिला ने थोड़ा मूँगफलियाँ भी तक आने कत्थे पहुँची सुनने चाह भी कीड़े पे हिसाब हैं तो वो भी थोड़ा चेक करें जनाब जी तो वेलकम है खेतों विच। ठीक हो गया, तो कीड़े जनाब जी बूह तो बाबे रहने पैन दूर दूर नेड़े वजा बाबे लगना मां तक कोई नहीं। ठीक है, बाबा अपने कम्मे मसरूफ है तो बाबे कोल वज के जरा अज बाबे ना मिलाने। अस्सलाम वालेकुम सुनाओ जी क्या हाल है।
ठीक है इंज बस आया तो मैं कदा तावा कीती वजा मूंगफली स्प्रे ना मारा काटो कीड़ा बूं ते नहीं नहीं कीड़ा बाहर जाते करे सावन आज कितनी सावन पता नहीं सावन माह नहीं सही कितनी जो भर रे पई होई ना हां उड़ाड़े कीड़े ने लंबी ना कीड़ा हुन बूं ए कद गया ए मको इथे कोई नहीं आ इदे कीड़े और सैर करने आने ना देखो ना हां उदे नहीं उदे ते बूं है कीड़े गई उस साइड ते जनाब जी कीड़े और मूंगफलियां बिल्कुल इंज कर सटा ना भाई नहीं काम है खा पी गए ना तो ये नहीं काम है ना ये हम चढ़ना बैठी ना भर रहा ये अच्छा झाड़ा बेच यो सूख चढ़ गई हला हां खत्म हो गया ना जो पहली होसी ना भर रहे रात होसी ना होरी कोई लद्दत स्वाद दस हला गायब हो गया हां ये तो महीना डेढ़ गया ना अच्छा केड़े वासो वजावत मैंने पहनो मैं झूल हाँ जी जनाब जी भाई लोग लाला लोग सारे लोग ठीक हो गए ते हुण वापसी सीडी क्योंकि मुड़ पे मैं उबर के भी थक पाया यार मैं वीडियो लेट जरूर होवे नहीं मैं बड़े मसरूफ हाँ वीडियो चढ़े सा लेकिन थोड़े दिन तो बाद वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर किया करो ताकि अगली वीडियो तई मैं मतलब थोड़ा एक्टिव हो गए करी ठीक हो गए ते उम्मीद करे ना आज निकी जी वीडियो तुसां पसंद आई उसी कोशिश की अच्छा मतलब सीन तुसां विखाइयां ते मिलने इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जोड़ दो इजाज़त रहते वहाँ खुदा हाफिज़।